सुबह के 8 बजे का समय हो रहा होता है। एक विधवा महिला है, अपने घर से बाहर निकलती है सब्ज़ी लेने के लिए। वह सब्ज़ी लेने के लिए बाहर जा रही थी, तभी उसकी नज़र एक साधु पर पड़ती है, जो कि साधु काफ़ी सुंदर है, काफ़ी नौजवान साधु है। वो काफ़ी गोरा-चिट्टा रखा हुआ था। उसने भगवे कलर के कपड़े पहन रखे थे। वह उस साधु पर उसकी नज़र जाती है तो उस साधु को देखती है कि साधु है लोगों से वहाँ पर एक-एक रुपए करके भीख सी माँग रहा है। उसके बाद वह उस विधवा महिला के पास आता है भीख माँगने के लिए, तो विधवा महिला उसे खुश होकर के 100 रुपए दे देती है। और उससे कहती है कि आप ऐसे करके रोज़ाना के कितने रुपए कमा लेते हो? तभी वह साधु कहता है कि मैं रोज़ाना के ऐसे 5 से 6 हज़ार रुपये कमा लेता हूँ। तभी विद्या वाला कहती है कि आप मेरे घर चलो, मेरे घर पर कोई नहीं है, मैं आपको 8,000 रुपये दूँगी, आप मेरे घर पर ही रहा करना। वह उस साधु को लेकर विद्या महिला अपने घर पर आ जाती है और सब्जी भी लेकर के आती है, खाना बनाती है, खाना बनाने के बाद खुद खाती है और उस साधु को परोस देती है। उसके बाद में वह महिला अपने कपड़े बदल रही थी, तभी वह साधु उसे एक-एक होकर के देख रहा था। थोड़े-थोड़े दिन होते हुए वह साधु उसके साथ कुछ ऐसा कृत्य कर देता है जिससे उसके घर में से उस महिला की चीखने की आवाज़ जो कि बाहर तक आ रही थी। जब लोग बाग इस चीख की आवाज़ को सुनते हैं तो उनके घर पर आते हैं, उनके अंदर आकर वो देखते हैं तो उनके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। दरअसल मित्रों, ये जो घटना है मध्य प्रदेश के दतिया की है। मध्य प्रदेश के दतिया में एक गाँव होता है जिसका नाम सिंचनी होता है। इस सिंचनी गाँव में एक शैलेंद्र नाम का व्यक्ति रहता था, जो कि काफ़ी निडर स्वभाव का व्यक्ति होता है, जिसकी उम्र 25 से 30 साल के करीब होती है। उसकी आए दिन अपनी माँ से, अपने भाई से लड़ाई झगड़ा होया करता था। वह उस गांव में शराब पीकर के उत्पात मचाया करता था। एक दिन होता ऐसा है कि ये शैलेंद्र सिंह इस सिंचनी गांव में एक गरीब परिवार की महिला होती है, उसके घर में घुस जाता है और उसके साथ कुछ ऐसा गंदा व्यवहार करता है जिससे वो महिला है काफ़ी रोती है, चीखती है। तो उसके भाई वगैरह और उसके पति वगैरह जगाता है और शैलेंद्र से मारपीट करता है। जब तक शैलेंद्र का पिता है उनके घर पर पहुंच जाता है और उनसे माफ़ी मांगता है और शैलेंद्र को लेकर के उसके घर पर आ जाता है। उसके बाद एक दिन शैलेंद्र सोच रहा था कि यहाँ पर रह कर के तो मेरी काफ़ी बेइज्जती हो चुकी है, मैं अब इस गाँव में नहीं रह सकता हूँ, किसी व्यक्ति से बातचीत करने लायक नहीं रहा हूँ। मैं ऐसा करता हूँ, यहाँ से भाग जाता हूँ और कभी न कभी इसे बदल लेने के लिए लौट करके मैं जरूर आऊँगा। शैलेंद्र वहाँ से भाग करके भोपाल पहुँचता है और भोपाल यहाँ पर घुमक्कड़ों की तरह, पागलों की तरह यहाँ से लगभग 8 से 10 दिन बिताता है। कभी किसी से मांग करके खा लिया करता था, कभी कुछ झूठा फूटा ऐसा मिल जाया करता वैसे खा लिया करता था। पुलों के नीचे सो जाया करता था, पुलिया में सो जाया करता था। गंदे कैसे कपड़े पहन करके उसके लगभग 1 से 2 महीने काट देता है। उसके बाद इसके मन में एक आइडिया आता है कि अगर मैं साधु का रूप धारण कर लूँ और लोगों से भीख मांगूँ, तो इससे मेरा काफ़ी धंधा हो जाएगा और अच्छी तरीके से मैं खा भी पी लिया करूँगा और अच्छी तरीके से झुग्गी बना करके मैं रह लूँगा। उसके बाद शैलेंद्र है लोगों से भीख मांगना शुरू करता है, तो कुछ पैसे एकत्रित करता है। उसके बाद साधुओं जैसे में वस्त्र है, कपड़े बाजार से खरीद लाता है, उनको पहन करके वह लोगों के साथ पैसे मांगता करता था। और उसके बाद ये शैलेंद्र है जाकर के एक बैकवर्ड एरिया जहाँ पर कटीला चाणी थी, जहाँ पर और भी कबाड़ी लोग रहा करते थे, उनके वहाँ जाकर के एक ये झुग्गी बना लेता है और झुग्गी में रहने जाता है। यह जब एक दिन वहाँ पर भीख मांगने के लिए जाता है तो कभी किसी सब्जी मांग लिया खाया करता था, कभी किसी से आटा मांग लिया, ऐसी चीज़ें मांग मांग करके लाता था और उसका काफ़ी अच्छा खाना टाइम पास हो रहा था। लेकिन जब ये दिन होता है, बुधवार का तारीख होती है 21/2026 का दिन होता है। ये वहाँ पर सुबह के समय एक महिला सब्जी लेने के लिए निकलती है। जब सुबह के समय एक महिला सब्जी लेने के लिए निकलती है तो वह सब्जी की दुकान पर आ गई थी, जब उसकी नज़र पड़ती है एक साधु पर। जो दूसरे साधु की जब तेज को देखती है तो वो दंग रह जाती है, क्योंकि साधु है काफ़ी हष्टपुट रखा हुआ था, जवानों जैसे कदकाठी थी, काफ़ी सुंदर था, काफ़ी सौंदर्य था उसमें। और साधु है वो देखती है कि सभी व्यक्तियों से पैसा मांग रहा है। पैसा मांग करके वह उसके बाद उस विधवा महिला के पास आता है जिसका नाम सुशीला होता है और उससे कहता है कि पैसे दे दीजिए। वह सुशीला है खुश होकर के उसे 100 का नोट दे देती है और उससे कहती है कि महात्मा जी आप कितना पैसा कमा लेते हो? जब ये साधु कहता है कि मैं रोजाना के 5 से 6 हज़ार रुपये कमा लेता हूँ। जब विधवा महिला कहती है कि आप ऐसा करो, मैं आपको 8,000 रुपये दिया करूँगी, आप मेरे घर पर चलो, मेरा कोई नहीं है, मेरे पति की 2 साल पहले एक्सीडेंट में मौत हो गई है, मैं आपको 8,000 रुपये दूंगी, आप मेरे घर पर चलो। और वह साधु है, यानी कि जो शैलेंद्र नाम का साधु होता है, जो ढोंगी साधु होता है, उसकी बात को मान जाता है और कहता है ठीक है मैं आपके घर पर चलने के लिए तैयार हूँ। कहता है कि मैं आपके घर पर जाने से पहले मुझे अपनी कुटिया में जाना होगा और मैं अपने सामान को लेकर के आ रहा हूँ। विद्या महिला कहती है ठीक है मैं यहीं पर खड़ी हुई हूँ, आप चले जाइए, अपना सामान लेकर के आ जाइए। उसका एक बैग था, उस बैग में उसके कपड़े में रखे थे, कुछ पैसे थे, उनको लेकर के आ जाता है और विधवा महिला सुशीला होती है वह उसे लेकर के अपने घर चली जाती है। उसके बाद कहती है कि आपका एक कमरा रहेगा, उस कमरे में उसको बैठा देती है और कहती है आप यहाँ पर आराम करो, मैं अभी आ रही हूँ। वह खाना बनाती है, खाना बनाने के बाद खुद खाना खाती है और उस महात्मा के लिए, उस साधु के लिए खाना दे देती है। वह उसके खाना को खाने के बाद उसके बाद सुशीला है अपने दूसरे कमरे में कपड़ा बदल रही थी। जब भी वह शैलेंद्र नाम का ढोंगी साधु होता है, वह साधु है उसको खिड़की में से कपड़े बदलते हुए को देख रहा था।
उस कपड़े को बदलती हुई वो देख रहा था। उसके बाद जब सुशीला बाहर निकलती है तो जाकर के बेड पर अपने पास सो जाता है कि किसी को पता ना चले। उसके बाद सुशीला है अपनी एक सहेली के लिए कॉल करती है और कहती है कि हमारे घर पर कुछ मेहमान आए हुए हैं, मैं आपको मिलाने वाली हूँ, आ जाइए। उसकी सहेली वहीं पर आ जाती है और उसकी सहेली को उस साधु की नीयत है कुछ नज़र अच्छी नहीं लगती है। जब भी वह सुशीला से कहती है कि इस साधु से आप बच कर के रहना, ना तो ये आपके साथ कुछ गलत काम कर सकता है। जब सुशीला कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है, वह वहाँ से चली जाती है। और शाम के समय सुशीला होती है वो आकर के उस साधु के पास बैठती है और उससे बातचीत करती है। कहती है कि महात्मा जी, आप ऐसी नई उम्र में साधु कैसे बन गए? तभी साधु कहता है, तो शैलेंद्र का है कि वो तो ठीक है, मैं तो साधु बना हूँ, लेकिन आप ऐसी नई उम्र में विधवा कैसे बन गई? वो दोनों काफ़ी प्रेम भरी प्यार भरी बातचीत करते हैं। और उसके बाद सुशीला नाम की विधवा होती है, वो कहती है कि महात्मा जी, मैं आपको काफ़ी पसंद करने लगी हूँ, मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ। जब भी वह शैलेंद्र नाम का साधु होता है वो भी कहता है कि मैं तो आपके साथ काफ़ी दिनों से पहले से ही शादी करना चाह रहा था, लेकिन कह नहीं पा रहा था। अभी सुशीला नाम की विधवा होती है, यह अपने घर में अकेले ही रहा करती थी। अब उस साधु के साथ आए दिन एक पति और पत्नी की तरह रहने लगती है और उसके साथ संबंध बनाना, उसके साथ एक ही बेड पर सोना, ये उसके लिए एक आम बात हो गई। पति पत्नी की तरह दोनों रहते थे। उसके बाद होता ऐसा है कि शैलेंद्र को पता चलता है धीरे धीरे से कि ये विधवा महिला सुशीला, इसके पास काफ़ी पैसा है। वह इससे पैसा मांगना चाह रहा था, उससे पैसा चुराना चाह रहा था, लेकिन इसका मौका है लग नहीं पा रहा था। जब ये एक दिन सोचता है कि मैं इसका अगर एक अश्लील वीडियो बना दूँ, उसके बाद उसे ब्लैकमेल करके इससे पैसे मांगूंगा तो ये मुझे पैसे दे देगी। उसके बाद ये शैलेंद्र नाम का साधु होता है, वह बाजार जाता है, बाजार जाकर के कुछ ऐसा नशीला पदार्थ लेकर के आता है। उसके बाद दूध में डाल करके ये उस महिला को पिलाता है, खुद भी पीता है, क्योंकि महिला को जो सुशीला नाम की वृद्धा महिला होती है इसे उस पर काफ़ी विश्वास हो चुका था। उसके बाद नशीले पदार्थों खा लेती है, जिससे जो विधवा नाम की सुशीला होती है उसे किसी भी प्रकार की कोई भी सुध नहीं रहती है। और ये अपना एंड्रॉयड फोन चालू करके एलवारी में रख देता है। इनका फोन चलता रहता है और उसके बाद ये दोनों एक ही बेड पर हो जाते हैं। उसके बाद ये दोनों अपना एक हवस का खेला गंदा काम शुरू कर देते हैं। इनके शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं होता है, वे दोनों काफ़ी गंदा काम करते हैं, जिससे वे ऐसी हालत कर देता है कि जो विधवा महिला सुशीला होती है उसकी काफ़ी चीखें निकल जाती है, रोने लग जाती है। ये सारा रिकॉर्ड करने के बाद जब ये थक जाते हैं दोनों तो उसके बाद सो जाते हैं। और उसके बाद लगभग 8 से 10 दिन गुजर जाते हैं। तो उसके बाद जो सुशीला विधवा होती है इनकी किसी बात को लेकर अनबन हो जाती है और उस साधु से कहती है कि आप ऐसा करो, आप मेरे घर से चले जाइए, मुझे आपसे शादी नहीं करनी है। मैंने आपको मेहमान बनाकर एक दिन के लिए रखा था, आपको काफ़ी दिन हो गया, आप यहाँ से चले जाइए। तभी वो शैलेंद्र नाम को साधु होता है, वह कहता है कि मैं चला जाऊँगा, लेकिन मुझे आपसे 12 लाख रुपये चाहिए, आप 12 लाख रुपये दे दो मेरे। वह उन पर झूठा आरोप लगा रहा था। रात का समय हो रहा होता है, जब साधु कहता है कि आप 12 लाख रुपये दे दो, मैं चला जाऊँगा। वह सुशीला कहती है कि मैंने आपसे पैसे लिए ही कब थे, आपने ही मेरे साथ काफ़ी दिन संभोग किया है, मैं आपको केस लगा दूंगी ना, तो आप यहाँ से चले जाइए। तभी वह साधु कहता है कि या तो आप रुपए दे दो, नहीं तो मैं आपका ये वीडियो है लोगों तक तो पहुँचा दूंगा। और उस वीडियो को सुशीला के फ़ोन में भी भेज देता है व्हाट्सएप पर। उससे वह डर जाती है और उसके बाद वह उसे कुछ पैसे लेकर के उसे दे देती है, लेकिन उन पैसों को लेकर के नहीं जा रहा था। जब सुशीला है उन दोनों में काफ़ी उस रात में लड़ाई झगड़ा होता है और वह सुशीला को पीटना शुरू कर देता है। सुशीला को जब साधु पीटना शुरू करता है तो उसके रोने की आवाज़ जब घर के बाहर तक जा रही थी तो पड़ोसी वहाँ पर आते हैं। वो आते हैं तो जब देखते हैं, अब गेट को खोलते हैं तो उनके पैरों तरह जमीन के शरीर को देखते हैं कि एक साधु है, जो कि नागा साधु है, जो कि उसके शरीर पर कोई कपड़ा नहीं है और सुशीला के शरीर पर कपड़ा नहीं, दोनों नग्न अवस्था में हैं और दोनों एक दूसरे के साथ झगड़ा कर रहे हैं और पैसे के बारे में बातचीत कर रहे हैं। तो बाकी कुछ लोग होते हैं, पड़ोसी होते हैं, जो पुलिस को सूचना देते, पुलिस मौके पर आती है। वहाँ पर पुलिस दोनों को रंगे हाथों पकड़ती है, उन दोनों को कपड़े पहना करके पकड़ करके उनको थाने ले आती है। वहाँ से उनसे पूछताछ की जाती है। जब उनका सारा का सारा वहाँ पर राज खुलता है और उस साधु को रेप के केस में उसको कोर्ट में पेश किया जाता है। वहाँ से उसे 5 साल की सजा सुना दी जाती है और उसे जेल भेज दिया जाता है। जहाँ पर ऐसी ऐसी घटना होना एक आज के ज़माने में आमवित हो गई है, आम बात हो गई है। यहाँ पर ऐसी ऐसी क्राइम घटना जो भी होती रहती है। असल में तो ऐसी क्राइम घटना हमें आपको सुनाकर दिन करना नहीं, बल्कि समाज में हो रही ऐसी घटना से अवगत करवाना है, जिससे कहीं आप भी इस घटना का शिकार ना हो जाए। असल में हमारी क्राइम घटना यहीं पर पूरी होती है। मैं नेक्स्ट क्राइम घटना में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।